हेलो गाइस, तो यहाँ पे देखिएगा सैमसंग का हमने ओरिजिनल चार्जर मांगा है। आपको पता है फ़ोन के साथ में चार्जर नहीं आता, चार्जर आपको अलग से मंगाना पड़ता है। तो 45 वैट का पीडी पावर अडेप्टर हमने मंगाया है। ये है 45 वैट्स का। इसके अंदर आपको चार्जर भी मिल जाता है एंड उसके साथ केबल भी मिल जाती है। ये S24 अल्ट्रा को हम यहाँ पे साइड में रख देते हैं। अब मैं आपको इसे ओपन करके दिखाता हूँ। इसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो वहाँ से आप इसे आसानी से परचेस कर सकते हो। यहाँ पे देखिए, आप अगर इस पर थोड़ा जूम कर पाओ तो 3x अगर करके देखो, हाँ देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। आई होप आपको दिखाई दे रहा है, फास्ट सुपर चार्जिंग, हर एक चीज़ यहाँ पे लिखा गई है। ओके, कुछ इस तरीके से आपको ये चार्जर यहाँ पे देखने मिल जाता है। ओके गाइस, एंड ये है 45 वैट्स का, तो काफ़ी तेज़ी से ये चार्ज करेगा आपके डिवाइस को, यानी कि आपके सैमसंग S24 अल्ट्रा को। ओके, एंड उसके साथ ये केबल मिल जाती है, लगभग 1.8 मीटर्स की ये केबल है। तो अभी हम इसे जो है ओपन करते हैं। देखिए, इसमें से मैंने इसे हटा दिया है। केबल की लेंथ 1.8 मीटर है, यानी कि आप समझ चुके होंगे कि काफ़ी बड़ी ये जो केबल हमें यहाँ पे देखने मिलती है। अब मैं आपको क्या